अरे घर बनाने का ठेका लोगे क्या तुम लोग? हम ठेके नहीं लेते यार, हम तो हेल्पर है। हर्ष भैया से पूछ लो जाके। हेलो। हर्ष भैया घर बनाने का ठेका लोगे क्या? अरे नहीं करता यार, ठेकेदारी बहुत दिक्कत में हूँ साला। भाऊ कर लेना एक बार। ए यार नहीं करना है बोल रहा हूँ तो जबरदस्ती क्यों कर रहा है तू? भाऊ कर लो ना एक बार, आपके भरोसे बैठा हूँ। पर्सनल समस्या है मेरे भैया, मैं तेरे पैर पड़ू क्या? नहीं करता बोल रहा हूँ तो नहीं करता। भाऊ तू पैर वैर मत पड़, बस मेरा घर बनाने का ठेका ले ले। अबे साले मेरे जो मजदूर है वो चोर है साले। हर ठेके में मेरा 8-10 हजार का घाटा होता है। क्या बर्बाद होगा, भीख मांगूंगा मैं रोड पे जाके?